हे आप सब कैसे हो। आज हम बात करेंगे हुंडई की i10 के फीचर्स के बारे में। मैं इसमें बताना चालू करता हूँ इसके फीचर्स। तो देखिए दोस्तों, चालू करते हैं। सबसे अच्छा है, चलिए अब चालू करते स्टार्ट। तो दोस्तों इसको मिल जाता है ऑडियो में 2D इंडिकेट ऑडियो, 17 सेंटीमीटर ऑडियो वीडियो, स्मार्टफोन नेविगेशन, एप्पल कारप्ले, एंड्रॉयड ऑटो, मिररिंग, वॉइस रिकॉग्नाइजेशन, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी, स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स, ऑडियो, ब्लूटूथ, वॉइस रिकॉग्नाइजेशन, रेडियो विद DRM कैपेबिलिटी, 4 स्पीकर्स और USB विथ ऑक्स इन कनेक्टिविटी। अब बात करते हैं इसके इंजन की। 4 सिलेंडर का इंजन मिलता है, 6 वेल्व्स की पेट्रोल इंजन, और ये डीजल इंजन 3 सिलेंडर में मिलता है जो 12 वेल्व्स का है, और वेलवेट ट्रेन टाइप DOHC, और डीजल इंजन भी DOHC। इसकी सीसी 9700 सीसी का इसका पेट्रोल इंजन आता है, और डीजल इंजन आता है 1186 का आता है। मैक्सिमम पावर इसकी RPM है 83 हॉर्स पावर और 6000 RPM, जैसे कि मैंने पहले भी बता रखा था, और 75 में 4000 RPM है। तो इसी के साथ दोस्तों अब हम बात करते हैं ट्रांसमिशन के बारे में। 5 स्पीड मैनुअल पेट्रोल में भी मिलता है और 4 स्पीड ऑटोमेटिक पेट्रोल में मिलता है। डीजल में आपको 5 स्पीड मैनुअल ही मिलेगा, डीजल में आपको ऑटोमेटिक नहीं मिल सकता। सस्पेंशन है फ्रंट का MC फैशन शट और रियर का कपल्ड टोरिजन बीम एक्सल, शॉक अब्जॉर्बर गैस टाइप। ब्रेक्स की बात करते हैं तो फ्रंट डिस्क, रियर ड्रम, टायर साइज 165 R14 स्टील एंड अलॉय मिलता है, और स्पेयर टायर उतने कई ऑल ट्रिम्स मिलते हैं, और टायर टाइप है ट्यूबलेस। अब डेमोन्स्ट्रेशन देते हैं हम इसका। जो ये है फ्रंट 1479 का है, और रियर 1493 का है, और ये जो इसका हाइट है 1520 ये है, और इसका लेंथ है 2425। इसी के साथ दोस्तों हम यहाँ से इजाज़त लेना चाहते हैं आपसे, और बाय।